भारत और पाकिस्तान के फौजी सरबराहों ने 2003 में फायरबंदी के माहदे का एहतराम करने के एक नादर मुशतरक आज़म के साथ दुनिया को हैरत में डालने के तकरीबा 24 घंटे बाद मुतहदा अरब इमारात के आला सफारतक एक रोज़ा दौरे पर नई दिल्ली पहुंचे थे मुतहदा अरब इमारात की सरकारी सतह पर छब्बीस फरवरी को होने वाले इस अजलास में वजीर खारजा शेख अब्दुल्ला बिन जायद ने अपने हिंदुस्तानी हम मन सुब्रमण्यम जयशंकर के साथ क्या बातचीत की इसके कुछ इशारे मिले जब उन्होंने नोट किया कि उन्होंने मुश्तरक मफाद के तमाम इलाकई और बैन अवी अमूर पर तबादला ख्याल किया फिर भी बंद दरवाज़ों के पीछे भारत और पाकिस्तान की जंगबंदी ने मुतह अबारात की तरफ से महीनों पहले शुरू होने वाली खुफिया बातचीत में उसके किरदार की निशानदेही की हकाम के मुताबिक जो इस सूरत से वाकिफ़ हैं और उन्होंने शिनाख्त ना होने की शर्त पर यह बताया एक ने कहा कि यह जंग हमसाया ममालिक के माबैन पायदार अमन कायम करने के लिए एक वसी तर रोड मैप की इब्तदा है दोनों के पास जौहरी हथियार हैं और वो कई दहाइयों से पुराने इलाके के तनाज़े पर बाकायदगी से लड़ते रहे हैं यह अमल बरसों में सबसे ज़्यादा मुस्कम कोशिश नज़र आती है और उस वक्त सामने आई है जब बाइडन इंतजामिया अफगानिस्तान पर वसी तर अमन मजाक की कोशिश कर रही है और ये वो जगह है जहाँ दोनों ममालिक ने बरसों से असर वसूख तलाश किया है